ब्लू व्हेल जितना आकर्षक नाम है उतना ही आकर्षक यह जीव भी है, जिसे दुनिया का सबसे बड़ा जानवर माना जाता है। ब्लू व्हेल लगभग 100 फीट लंबा और वजन में 200 टन तक हो सकते हैं। इनकी विशालता का अनुमान आप इस बात से ही लगा सकते हैं कि एक वयस्क ब्लू व्हेल के दिल का आकार एक छोटी कार जितना होता है। इनका जीभ का वजन 4 टन हो सकता है, जो एक अफ्रीकी हाथी के बराबर होता है। ब्लू व्हेल अपने आवाज का उपयोग अपने साथियों को ढूंढने के लिए करती है। इनकी आवाज सैकड़ों किलोमीटर तक सुनाई देती है।